Hello and welcome to Voice of People. This is Vishal Singh standing right in front of India Islamic Cultural Center to witness the orientation program organized by the National Institute of Mass Communication. Taking the steps one after another, NIMC has completed 15 years of its glory, and in continuation with the legacy of development, this year is not only special for the student but also for the NIMC family, as the campus has been shifted. So big campus, big opportunities. Now, we'll take you to the auditorium where the orientation program is being done. And I'm sure you guys would have checked some pictures that I have uploaded. 9 or 10 pictures. We'll be uploading some more pictures as well for yesterday as well. So, we'll be distributing you the print, the hard copies of the newsletter that print team has compiled. And also, we would be uploading the videos that the introductions and all that you guys gave yesterday on camera. So if you have some more stories, share with the TV team and the print team. Try to cooperate with them so that we can have some more stuff. Yeah, Tarun will start. I see the number is reduced by quite a bit for some reason. So anyway, I have your attendance sheet here and I'm going to start the formal introduction. So fortunately or unfortunately, you A's are going first. Abhay Vishal. Myself, Abhay Vishal from Bihar. I'm PCM का student हूँ, तो मेरे parents ये चाहते थे कि मैं engineering करूँ, but it was my passion to do my mass comm, and I came here to complete my degree. Myself, Anjali Bish. I am from Uttarakhand, Pitharagarh. Uttarakhand को हम लोग देवभूमि भी कहते हैं. हाँ, मैं basically science stream से maths, मैंने भी science stream से pass किया है 12th. Hi, I'm Nastha Gulcha. I'm from Patna, and basically, you know, everybody's here to chase their dreams, and my dream is also to be one of the best journalists of India. And here for a bachelor's course, there's a quote that I want to say in front of you. It's like, you are not just born to pay bills and die. So that inspired me to choose mass comm, to do fun, to do creativity, and that's it. Okay, next, Garima Bharti. From earlier, I belong to a family of social workers. That's why my dad always says that mass comm will provide you a weapon to chase your dreams or to fight for the society. That's why I am here. I think mujhe wo milega. Matlab ki fight karne ke liye ek mic, ek pen aur ek camera kaafi hai. Zaruri nahi hai ki hamare paas missiles aur guns ho. I am present here. My name is Suti Garg. And I'm here for BGMC and मुझे मैं आप कह सकते हो कि मैं बहुत मतलब मैं हूँ मैं straight forward हूँ बहुत ज़्यादा तो मुझे पसंद नहीं है कि मुझे कोई मतलब criticize करे जो कि एक quality होती है journalists में कि भाई मतलब हाँ वो है मेरे में वो और I want to achieve my aim और मैं बहुत अच्छी journalist बनना चाहती हूँ and I expect the teachers to fulfill my aim and make me a very good journalist. Thank you. Hello, good morning. My name is Kriti and you can call me Chahar. I have two names. I am from Jaipur. In Jaipur, I had a theater. From 11th, I had theater. Theater is a kind of field in which I have my inner thoughts, creativity, talent and जितनी भी आर्टिस्टिक थिंग्स हैं वो सब एक्सप्लोर कर सकती हूँ वो सब मैं सबके सामने ला सकती हूँ और थिएटर के थ्रू भी ला सकती हूँ पर मास्क को मैंने इसलिए चूज किया क्योंकि सब लोग कहते हैं कि थिएटर में पैसा नहीं है या फिर थिएटर में फ्यूचर नहीं है तो मास्क को एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म है मेरे लिए जिसके थ्रू मैं वो चीज़ तो कर ही सकती हूँ सारी आर्टसी थिंग्स कर सकती हूँ उसके साथ साथ मैं जो पब्लिक तक जो चीज़ नहीं पहुंच पाई है उसको भी पहुंचा सकती हूँ रिसर्च करके हम लोग टीम वर्क हम लोग सीख सकते हैं तो दैट्स व्हाई आई एम हियर थैंक यू मैं जर्नलिस्ट बनना चाहता हूँ मेरे पिताजी इंजीनियरिंग के लिए बहुत प्रेशर डाल रहे थे क्योंकि इंजीनियरिंग कर क्योंकि जर्नलिस्ट का कोई वैल्यू नहीं है इसलिए वजह से मास कॉम करना चाहता हूँ मैं PCM मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से कॉलेज टॉपर था Hello everyone, I'm Pallavita Das. I'm from Guwahati, Assam. I was pursuing BCom from Dolatron University and also I was working as a customer service agent under Thai Airlines at the Indira Gandhi International Airport.
So I left all this because I wanted to pursue my further studies for mass communication. That is why I have came here, and I hope so I get a bright future out here. Myself, I come from little from Haryana. My name is Shubham Pratap Singh, born in Delhi, brought up in Indian Army Barricades, trained in KV. This word is basically means not for me, trained in KV. Army school mein padhta tha, army school se KV mein aaya, chota tha, bol nahi pata tha zyada. Hamari Poonam versus ma'am thi, unhone trained kiya. Andar se curiosity nikali ki aap bol sakte ho. Written itna acha nahi hai mera. क्योंकि मैं एक ही जगह ई लिखता हूँ, कभी एक ही जगह ए लिखता हूँ, तारे जमीन टाइप पर चलता है. पर बोलने में था तो वो मैम ने मेरे में क्यूरियोसिटी निकाली, यहाँ पे आया. बेसिकली यहाँ पे आने का मोटो ये था कि मैं आमिर खान प्रोडक्शन में काम किया है, धर्मा प्रोडक्शन में भी काम किया है एक दिन के लिए एज ए इंटर्न, और फिर फिल्मों में काम किया, स्टार्टिंग किया था एज ए जूनियर आर्टिस्ट जैसे बजरंग बली एपिसोड में. पर यहाँ तक आने मेरे पास सब कुछ था, बैकग्राउंड था, सब कुछ था, एक पूरा सीरीज थी मेरे पास, लिंक्स भी अच्छे थे. पर बेसिकली यहाँ आने का मोटो ये है कि जब आप इस फील्ड में उतरोगे तो आपको जो यहाँ पे पढ़ा रहे हैं उससे ज़्यादा आपको वहाँ पे जो काम करोगे वो बताएगा कि आप क्या करने वाले हो आगे. क्योंकि जो कॉपी है वो तो सही है, आपको हेल्प करेगी, पर वो सब धरा का धरा रह जाता है एक समय के लिए. क्योंकि ऑन फील्ड आपको दो टर्म याद आएंगी, प्री प्रोडक्शन पोस्ट प्रोडक्शन, सिर्फ वही आपको ध्यान में रहेगा और बाकी सब चेंज हो जाएगा, आपको खुद का दिमाग लाना पड़ता है. बेसिकली मैं यहाँ पे आया वो चीज़ें सीखने के लिए, और यहाँ पे आने का मेरा एक और मकसद है कि आपको जितना सीख नहीं सकते हो यहाँ पे आप सीख सकते हैं. जैसे आपको सिर्फ प्रोडक्शन नहीं, बहुत कुछ भी आप सीख सकते हो. क्योंकि कभी कभी आप प्रोडक्शन में काम कर रहे हो तो आपको सिर्फ प्रोडक्शन में नहीं काम करना होता, आपको बहुत सके कोऑर्डिनेट भी करना होता है कि आप कैसे आगे बढ़ सकते हो. बेसिकली मेरा मोटो एक ही है, आई वॉन्ट टू बी इन डायरेक्शन फिल्म डायरेक्ट करना है. मैं कभी खड़ा होता था प्रोडक्शन में तो देखता था, मैं पीछे डी ओ पी खड़ा रहता था, पूछता रहता था ये एंगल कैसे जाता है, ये एंगल कैसे जा रहा है, जूम और फोकस को कैसे एडजस्ट करना है. तो वो सब चीज़ें सिखाता है कि कैसे आप आगे बढ़ना सीखते हैं. बेसिकली आई एम हैप्पी टू पर्सन टाइप, बट डोंट टेक मी फॉर ग्रांटेड. यहाँ पे मैं जितना मस्ती भी करता हूँ उससे ज़्यादा मेरे दिमाग में हमेशा चलता रहता है कि क्या करना है क्या नहीं करना आगे. थैंक यू. Hi guys, I am Suchit Mishra. I am from Burhanpur. It's a small town in Madhya Pradesh. It's 180 kilometers from Indore. You might be knowing Indore. It's a small town but a beautiful one. So I have been finally asked about myself. So I'll take it for a while. I'm an extroverted introvert. मैं एक बचपन से यार बॉलीवुड की फिल्में देख देख के बड़ा हुआ हूँ, तो थोड़ा सा फिल्म भी काफ़ी एक्सप्रेसिव हूँ और दिल की बात दिल में नहीं रहता. मैं दिल्ली टाइप का बंदा हूँ, तो बहुत सही जगह पे आया हूँ. और मास कम्युनिकेशन करने का मेरा मकसद ये था कि मैं हमेशा से क्रिएटिव फील्ड में जाना चाहता था. एक्चुअली आई एम ऑल्सो फ्रॉम साइंस स्ट्रीम, मेनी ऑफ यू आर साइंस स्ट्रीम, आई एम वन ऑफ देम. सो आई एम ऑल्सो फ्रॉम साइंस स्ट्रीम. और जब मैंने अपने फैकल्टीज अपनी मम्मी को बताया कि आई डोंट वांट टू डू इंजीनियरिंग, आई वांट टू परस्यू समथिंग इन मास कम्युनिकेशन, सो ओके सबके रिएक्शंस थे कि ओके व्हाई. सो एक्चुअली मेरे एक मैथमेटिक्स के सर थे और जेई का फॉर्म भरने से पहले मैंने उनसे कहा कि सर मुझे इंजीनियरिंग नहीं करनी. ही वॉज लाइक आर यू मैड, यू आर अ वेरी गुड स्टूडेंट, यू शुड do something in engineering, should go for engineering, you will be a good engineer. So I said no sir, मुझे नहीं करना, मुझे please, अगर मैं engineer बन गया तो seriously मैं employment शायद नहीं मुझे मिलेगी, मुझे कुछ creative करना है. और creative करने के लिए मैंने एक field choose करी है, mass communication, जिसके लिए मैंने सारे colleges search किए. सबसे best जो मुझे लगा है वो हमारा NIMC है, जो fortunately मुझे मिल गया, I'm very grateful for that. और सो ही वॉज लाइक ओके फाइन. सबके मिक्सड रिएक्शंस मिले मुझे. कुछ लोगों के जब मैंने बताया, जब लोग पूछते हैं कि बेटा क्या करना चाहते हो, एंड आई यूज टू टेल देम कि अंकल मास कम्युनिकेशन, आंटी मास कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, तो दे वर लाइक अच्छा होता क्या है बेटा. एंड आई वॉज लाइक ओके फाइन. मैं हर किसी को एक्सप्लेनेशन देता फिर रहा हूँ, तो फिर सबके रिएक्शंस होते थे अच्छा अच्छा ऐसा भी होता है, ओके हम भी देखते हैं हमारे बच्चों की, तो जिनके छोटे बच्चे जिन्होंने अभी तक कॉलेज वॉलेज ज्वाइन नहीं करा,
तो मैंने कहा कि ओके फाइन, मैं उन सबके लिए एक वे बनाऊंगा। और यहाँ पर आने का मेरा सबसे अच्छा सबसे मेन मोटिव ये है कि आई लव फिल्म्स, आई लव बॉलीवुड से बॉलीवुड हॉलीवुड एवरीथिंग, रीजनल सिनेमा एनीथिंग, आई लव फिल्म्स, आई लव गेटिंग इनटू देम, से इट बिहाइंड द कैमरा और इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, आई डू एनीथिंग। आई एम एक्सट्रोवर्टेड इंट्रोवर्ट एज यू नो, आई हैव मेंशनड अर्लियर। एंड प्लीज़ मेक श्योर जब मेरा मूड अच्छा हो तो प्लीज़ मेरे साथ रहिए, क्योंकि जब मेरा मूड अच्छा होता है ना तो मैं सबको बहुत खुश रहता हूँ। सोना है सोने जैसा मेरा मन, इसलिए मम्मी कहती है मेरा नाम है स्वर्णम। माय नेम इज, आई एम अ साउथ इंडियन गर्ल, माय फुल नेम इज वीवी स्वर्णम, इट इज वेंपटि वेंकटा स्वर्णम। एंड इट हैपेंस विद मी अ लॉट ऑफ टाइम्स एंड मेनी ऑफ द टाइम्स की यहाँ लोगों को, मतलब नॉर्थ साइड में लोगों को पता नहीं होता है कि अच्छा ऐसा भी नाम होता है कि सरनेम साउथ इंडियंस में पहले रखते हैं, तो मेरे को मिस्टर में काउंट किया जाता है मेनी टाइम्स इन अटेंडेंस। वो बॉयज की तरफ देखते हैं कि अच्छा यहाँ पे कोई बंदा खड़ा होगा, हाथ खड़ा करेगा, मैं निकलती हूँ ऊपर। सो बेसिकली स्वर्णा इज अ संस्कृत वर्ड वेयर सो मीन्स गोल्ड एंड वर्णा मीन्स गुड, सो इट मीन्स अ गोल्डन वर्ड। एंड आई एम सेवन बॉर्न जैन गर्ल, माई जोडैक साइन इज केप्रिकॉन, केप्रिकॉन मीन्स विच इज रूल्ड बाई सैटर्न, सैटर्न मीन्स शनि, और अगर हमारा रूलर ही शनि हो तो हमारा तो वैसे कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता। एंड अब आप लोग कहोगे कि मास कम्युनिकेशन क्यों, बाय द वे मैं बता दूँ कि मैंने अपना एक साल इंजीनियरिंग में वेस्ट कर चुकी हूँ, पास हो गई, ऑल क्लियर हो गया, देन फैमिली की एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई कि अच्छा अभी इसने अच्छे मार्क्स लाए तो नेक्स्ट ईयर और अच्छा आएगा। बट साइड बाय साइड मैं एंकरिंग इवेंट्स करती थी, आई एम अ फ्रीलांस एंकर ओवर देयर इन नागपुर विच इज़ अ ऑरेंज सिटी एंड सेंटर ऑफ इंडिया। तो वहीं से मुझे क्रिएटिव फील्ड में आने का बहुत इंटरेस्ट था कि यार नहीं मैं एंकरिंग करती हूँ, कॉलेज में करती हूँ, फ्रीलांस एंकर भी वहाँ पे हूँ, तो मैं पेरेंट्स ने तो वहाँ का भी मुझे मतलब ये कहा नहीं कि तुम मास कॉम मत करो या कुछ, या बट दे वॉन्टेड मी एज अ इंजीनियर, बिकॉज जब हम साउथ में पैदा होते या फिर इफ़ यू आर साउथ इंडियन तो तुमको बहुत फोर्स किया जाता है कि तुम आई आई टी एन बनो, ये वो वहाँ की मैंटेलिटी वैसी होती है। बट स्टिल आई कैन से दैट हाँ बहुत स्ट्रगल करके आई हूँ, बहुत सारी चीज़ें वहाँ छोड़ कर यहाँ आई हूँ, मेरे काफ़ी इवेंट्स प्लान हो चुके थे, मुझे मई तक के पता नहीं था कि मैं NIMC में आऊँगी, मेरे काफ़ी इवेंट्स प्लान हो चुके, मैं सारे इवेंट्स कैंसिल करके एंकरिंग के यहाँ पर आई हूँ, बट यहाँ आने के बाद मुझे बहुत कुछ सीखने मिलेगा यही सोच कर आई हूँ। थैंक यू सो मच। उत्तराखंड, हर किसी को मतलब मेरा मास कम्युनिकेशन में आने का ये था कि इस फील्ड में कुछ अच्छा करूँ, मतलब अपने स्टेट का, अपने हर जगह का नाम रोशन करूँ, अपने पेरेंट्स लोगों का और हाँ इंस्टीट्यूट का भी, ताकि हर कोई बोले कि हाँ ये उस इंस्टीट्यूट से पढ़ा हुआ है, जिस जगह से मैं हूँ उस जगह में मतलब जानते लोग नहीं जानते कि मास कम्युनिकेशन क्या होता है, कैसे होता है, बोलो तो बोलते कि क्या कर रहा है, छोड़ कुछ अच्छा सा कर। मैं भी साइंस साइड का स्टूडेंट था, एक डेढ़ साल मैंने BSc भी किया फिर छोड़ा, तो शाहरुख खान का डायलॉग है ना जिस चीज़ को करने की वो क्या है ओम शांति ओम का वही डायलॉग, तो जब इंटरेस्ट नहीं था BSc में तो फिर मास कम्युनिकेशन में आने का हुआ था। थैंक यू सो मच। आई एम गायबा और आई एम फ्रॉम गाजियाबाद और Hello, my name is Harsh and I'm from Kanpur. The reason for mass communication is that I was a science student. Science was giving me bouncers and I told my parents that I can't handle this. They said, okay, then what else you want to do? I said, let's make it to mass communication. I really don't know what exactly is mass communication. What all I know is yesterday I got to know from ma'am and that's a and he told that senior told that we don't have to tell about our families, so ignoring our families nothing left. I was born on 30th August. Yeah, today is my birthday guys. Yeah.
I don't want to celebrate my birthday. I lost my father last month. Hello everyone, my name is Jesse. I'm from Commerce Stream. I'm hardworking girl. Thank you. Yeah, I'm Pratesh Tanisha from Delhi. And for myself, I play a little bit of guitar and I sing a little bit. And also another food blog named Get Said Eat. You can follow it on Instagram. And about the road that I have been here, about my parents. Well, it was an easy road for me, and they've been supportive, very much supportive about this mass communication. And the reason that why I came here, it's like basically I want to combine food, travel, and music together. And I hope that after 3 years, when I step out of this place, like I have an idea about what I want to do. So I hope this place will help me out with it. And it'll be a great journey with you guys, so thanks a lot. My name is Neetu, I'm from Delhi, Dil Walon Ki. Kuch log to mante hi honge, I guess. Sab mante hai, thank you. Nahi, personally, jab baat hoti hai, to log kehte hai, yaar, Delhi wale yaar, Delhi ke ladke, Mumbai ka ladka aur Mumbai ki ladkiyan, thoda alag log lagte hain. Even YouTube pe bhi, I've seen so many videos regarding Delhi ke ladkiyan aur Delhi ke Mumbai ki ladkiyan. देखी होंगी बिकारेट देखा सबने देख रखी है तो उनके लिए अलग से बना रखे हैं तो मैंने सोचा पूछ लूँ कितने सोचते हैं दिल्ली दिल वालों की है आई एम फ्रॉम बेसिकली दिल्ली आई एम 22 इयर्स ओल्ड और जब मैंने 10th पास किया आई गॉट 70% तो फैमिली ने बोला यार 70 ले रखा है साइंस साइड और कॉमर्स ले लो और तब तो हमारे स्कूल में ऐसा था यार कम वाले यार्ट्स ले की छी कॉमर्स ले तो चलो यार ले लेते हैं जो होगा देखा जाएगा मैंने बट कॉमर्स में अकाउंट एंड बिजनेस मैथ्स मेरी ऐसी है दो दो चार होता है लेकिन बोल दो 250 का 20% कितना होता है शायद भाई जरा हेल्प कर अकाउंट्स फिर भी मैंने पास किया है चीटिंग करके नहीं आगे चलाया था मेरी आगे वाली का नाम भी नीतू था वो इंग्लिश में गई हुई थी और मैं अकाउंट्स में गई हुई थी तो ऐसे चलाया हम लोगों ने पेपर इधर उधर करके पर्रे वर्रे नहीं चलाया गाइस वो नहीं किया है और 8th तक सब ठीक था बट फिर 8th में व्हेन आई वाज हैविंग माय फाइनल एग्जाम फादर छोड़ के चले गए तो बीच में छोड़ना पड़ा सब कुछ आफ्टर 10th माय मदर सेड कि गवर्नमेंट स्कूल ज्वाइन कर लो तो ज्वाइन कर लिया फिर 11th 12th कॉमर्स से पास की 12th के बाद मैंने जॉब शुरू कर दी बिकॉज फैमिली फादर के बाद देखनी पड़ती है लड़कों और लड़कियों को जो बड़े होते हैं आई एम दी सेकेंड वन आई हैव 3 मोर सिबलिंग्स फिर उसके बाद 3 साल कॉलेज नहीं किया अब सोचा कि यार 3 साल के बाद बीए फर्स्ट ईयर में छोटे बच्चों के साथ नहीं बनेगी थोड़ा एज गैप हो जाता है इवन एक आईसोमेस में मैं गई थी दे सेड कि यार आपके में एज गैप हो जाएगा मैंने कहा मैं 40 की नहीं हूँ यार एज गैप कितना एज गैप हो जाएगा हमको वो मुझे आंटी वंटी कुछ बोलेंगे क्या मैं आंटी किसी तो नहीं लगती हूँ 2-3 साल बड़ी हूँ मैं उनसे मैक्सिमम और 4-5 दिन के बाद 23 साल की हो जाऊंगी मैक्सिमम 5 सितंबर यहाँ तो आते नोट करा दो सामान लो पार्टी के लिए लेने आएंगे मतलब मैंने खुद को फंसा लिया फिर हाँ कहाँ थी मैं भूल गई तो मेरे पास सेल्स का 4 साल का एक्सपीरियंस है माय मैनेजर सेड यार तू 2 साल रुक जा तुझे मैनेजर बना दूंगा तेरे से नहीं होगा मास कॉम रहने दे कोई नहीं बनता मीडिया वीडिया में हाथ में माइक लेके यहाँ वहाँ घूमना पड़ेगा एंकर कितने बनते हैं जो न्यूज रूम में बैठते हैं जो शायद वो बनना है पहले आरजे का सोचा था फिर लगा यार आरजे मुझे शायद मन में जग गई लोगों की तरह जैसे यंगस्टर में होता है टीवी पे आना है तो यार एक्टर नहीं यार एक्टर नहीं हो पाएगा शायद उसके लिए थोड़ा सा अच्छा बैकग्राउंड चाहिए होता है जो मेरा नहीं है थोड़ा यार थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा मीडिया लाइन में टीवी पे आने के लिए सबसे बेस्ट होता है न्यूज एंकर आई थॉट चलो यार आरजे नहीं तो एंकर सही और मेरी रोल मॉडल है अंजना ओम कौशप जिनको आप लोग शायद जो न्यूज एंकरिंग में जाना चाहते हैं वो जानते होंगे शी इज 41 एंड शी लुक्स सो हॉट शी इज अमेजिंग जब वो बोलती है ना बस की आंखों में ही नजर रहती है मेरी तो मैं तो लड़का होती ना भाई साहब मैं तो उनके घर के आसपास चक्कर ही काटती रहती इतनी अमेजिंग है वो अगर किसी ने उनकी न्यूज देखी हो तो बस वो मेरी रोल मॉडल है शायद एक दिन उनका इंटरव्यू ले सकूं उनके साथ बैठ सकूं इतनी ख्वाहिश है शायद पूरी हो जाए माय नेम इज नितिन कुमार I hail from a small city Devariam besides Gorakhpur. आपको सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा थोड़ा नहीं एक्चुअली बहुत अजीब लगेगा बट आई हैव कम्प्लीटेड माई नॉवल इन जस्ट 3 मंथ
So that is going to publish next month, entitled The Way She Loved. So all of you guys, please read. Thank you. Your promotion. I'm from Agra. जब मैंने मास कम्युनिकेशन चूज़ किया था तो सारे पेरेंट्स तो नहीं बट हाँ नेबर्स मेरे पीछे थे मास कम्युनिकेशन क्यों मास कम्युनिकेशन क्यों लेकिन नेक्स्ट टाइम जब भी मैं आगरा जाऊँ आई मेक श्योर कि एल से मास कम्युनिकेशन क्यों नहीं देन ओनली से मास कम्युनिकेशन क्यों नहीं एंड नेक्स्ट टाइम आई गेट गेट पेटा फॉर ऑल ऑफ यू डेफिनेटली माय नेम इज ब्रैंडन आई एम कम फ्रॉम नवाब ऑफ सिटी लखनऊ बिकॉज मेरे जो जीजा जी हैं वो प्रगति दूरदर्शन पर चैनल आता प्रगति वो उसके डायरेक्टर हैं और जो मेरे मौसा है वो इंडिया टीवी पे जम्मू के मेन रिपोर्टर है तो वही मेरा एम है कि मैं मास्क कम्युनिकेशन करूँ मेरे पापा से बोला पापा मास्क कम करनी है पापा के बेटा जो करना है कर अगर सक्सेस नहीं हुआ लात मांगे तो My name is RJ and I am from Delhi. I came here in mass communication because my father is in advertising agency. So he encouraged me to do this and I want to follow his footsteps. Thank you. Basically, I'm from Rajasthan. It's a small town. Yeah. It's a small town, it's Hanumanagar. And after completing my 12th, I go for CA because actually my adult was for doing CA and after that, उन्होंने भी छोड़ दिया है और आई गेट अराउंड माइनस टू मार्क्स इन सी पी टी इन मैथ्स इट्स रियली बैड मीन हेल्प बैड आफ्टर दैट आई अगेन गो फॉर सी सी पी टी एंड उसमें मेरा पास नहीं हुआ इट्स रियली स्टूपिड एंड अनफॉर्चुनेट फॉर मी लाइक आई गेट आई मीन आई वेस्ट 3 years ऑफ माई लाइफ गेट टू नो दैट व्हाट एक्चुअली आई वांट टू डू अभी आई एम मास्टर कम्युनिकेशन सो आई होप आई विल थैंक यू माय नेम इज हेलन हेल्फ्रेड I'm a Christian, 19, Delhiite, and I'm a great foodie. If someone wants jo bahar se aaya hai, khana hai, so I can please take them. Hello, I'm Shivani Dave. I'm from Madhya Pradesh, district Ratlam. Mera pehle IAS karna tha. Main IAS banna chahti thi. Main PSC pass karke UPSC karna chahti thi. Par mera motto ye tha, main nationality ke के लिए बहुत ज़्यादा मतलब एक मेरे में फीलिंग है इंडियन आर्मी फुल की मेरे को अपनी कंट्री के लिए कुछ करना है नेम फेम के लिए बंदिया मतलब ऐसा मेरे को बहुत लोगों ने बोला मेरा FD में सिलेक्शन हुआ था यहाँ पे मुंबई में सेंटर उसमें पर नहीं स्मार्टनेस आई थिंक थ्रेट की फेस में नहीं दिमाग में दीजिए एज के साथ स्मार्टनेस चली रहती है पर दिमाग की स्मार्टनेस ना हमारे मरने के बाद भी हमारे APJ अब्दुल कलाम हैं उनकी स्मार्टनेस वो आज किस जैसे वॉइस इतना अच्छे नहीं थे पर वो अपने दिमाग की स्मार्टनेस से ही आज हम सब में जिंदा है हम लोग उनको आइडल मानते हैं मेरे आइडल हमारे PM हैं मोदी जी अब्दुल कलाम की फैमिली को बिलोंग करती हूँ मेरे फादर की चीफ हीरो हैं और गवर्नमेंट जॉब में है मेरी फुल फैमिली गवर्नमेंट जॉब में है और डॉक्टर्स भी हैं कुछ हमारे तो मेरा बस यही मोटो है कि मैं कुछ कर जाऊँ एक IAS अकेला पूरा सिस्टम नहीं चेंज कर सकता स्टाफ नहीं बदल सकता उसकी मेंटेलिटी नहीं बदल सकता पर एक एंकर एक रिपोर्टर वो चीज़ जरूर कर सकता है करा ही करा बिल्कुल कर सकता है हमारी बस यही करना चाहती हूँ कि जिस मोटो को लेके जिस गोल को मैं अपने माइंड में सेट करके यहाँ आई हूँ मैं उसको अचीव करूँ और मेरा सबसे बड़ा एम एक गोल यह है कि मैं मोदी जी का इंटरव्यू लूँ इन फ्यूचर मेरा बैचलर्स और मास्टर्स जो भी कंप्लीट करने के बाद स्किल्स है होती है सब में होती है एक जैसी नहीं होती है पर हमारे पास वो चांस जो होता है जिसमें हम हमारे स्किल डेवलप कर सकते हैं वो चांस ये है वो सब विश ऑल द बेस्ट टू ऑल I'm Sushi Gupta. I'm from Dehradun, which is just famous for Masuri, the Queen of Bean Hills, and Raghav Jwar, cockroach. Dancer. I want to become a good journalist
and that's why I chose NIMC, and I hope my faculty's support and guidance will help me in completing my aim. Thank you, ma'am. This is Raj Saxena, this side from Meerut, Uttar Pradesh. I was doing BTech from Graphic Era University, Dehradun. It was sweet. Utni moti moti books, physics, chemistry, sin, theta, cos, theta, kya hai ye? Nahi hua. Uske baad I left and then I'm here at National Institute of Mass Communication. Alisha ma'am here, Mansi ma'am here. Jab ye log yahan pe hai, hame guide karne ke liye, why to go anywhere? मैंने अपना 12th कॉमर्स स्ट्रीम से पास आउट करा है विद मैथ्स, और मेरा मैथ्स बहुत ज़्यादा ख़राब है. मतलब मुझसे मैथ्स का कोई क्वेश्चन करता है तो सीधा हाथ खड़े हो जाते हैं. साइन थीटा कॉस थीटा कुछ समझ नहीं आता, और मुझे कुछ क्रिएटिव करना था, कुछ अच्छा करना था, तो इसलिए आई एम हियर. थैंक यू. फ्रॉम लोडी. मैं बस एक ही चीज़ कहूँगा कि मेरे पापा एयर फोर्स में है, हमारे घर में सारी ऐसी जगह ही है, कहीं डिफेंस में है, कोई गवर्नमेंट में है, कोई कहीं, बाकी सारे आईटीएम्स हैं. तो मेरे पास कुछ था नहीं मास कॉम, सोच रहा था मास कॉम करनी है कहाँ से, तो नेशनल इंस्टीट्यूट था इसमें आगे लिखा हो तो बताना पड़ता है उन्हें, तो पूछते हैं क्या है. बोला बहुत मुश्किल था, बहुत हार्ड बहुत डिफिकल्ट था बेसिकली. वो तो देखिए क्या होगा, एंटरटेन में पूरा करूँगा, मैं बोल नहीं रहता, चाहे मैं मेरा मूड ऑफ हो, लेकिन अगर सामने वाला आएगा तो मैं तब भी हा हा हा. Good morning, everyone. I'm our presenter. My name is Tenzing Lokal, but yeah, and I'm from a small state called Sikkim. And at first, I was not sure of this course, but I realized that I want to take up this course because I do play sports, and I've been seeing that there are a lot of opportunities in sports nowadays to analyze the sport, and if you know the game, you get a chance. So even I was in the commerce stream, but I thought like this is my calling to nurture my skills, so I chose NIMC, and I hope I will be able to do well in this course. Thank you. मैं यादव राज from अयोध्या UP, और पूरी कुंडली बता के पकाने नहीं वाला हूँ, so relax, ठीक है. और बाकी मेन बात ये है कि आई वॉन्टेड टू बी अ टेक्नोलॉजी जर्नलिस्ट. टेक्नोलॉजी में बहुत इंटरेस्ट है, गैजेट्स वगैरह हमेशा होने चाहिए पास में, उसके बिना चैन नहीं है. सो एक मैसेज है कि अगर इधर कोई है जिसको टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है और यूट्यूब वगैरह में इंटरेस्ट है, ठीक है, तो वो मेरे को कॉन्टेक्ट करे और अपना मिल के आप चैनल खोलेंगे एक यूट्यूब का. और वैसे मुझे बनना था शेफ, और जब मैंने स्टार्ट किया था मैगी से. जब फर्स्ट टाइम बनाओगे बहुत हार्ड है, वो पूरा बह जाती है. और उसके बाद मैंने चाय बनाया, वो धीरे धीरे जब आगे बढ़ता है. आगे बढ़ता गया तो मम्मी पापा ने बोला कि तुम शेफ मत बनो. तो मैंने सोचा कि क्या करूँ. उसके बाद मैंने थोड़ा सोचा और मुझे मास कॉम सोचा, क्योंकि मेरे पापा भी हैं, वो कैमरा मैन है आज तक के. और तो उसके बाद मैंने सोचा कि कैमरा मैन जो अच्छा फोटोग्राफर, मुझे वीडियो एडिटिंग भी मेरी बहुत इंटरेस्ट है. एंड थैंक यू. I done my 12th from science stream. I can. Sorry, thank you. Shimri, and I'm from Nagaland. I was in the comms stream, then I'm here. I find DJMC really interesting. I'm new at this, but like I'm ready to learn. Nickname what? Yeah, you can call me Jiri. नाम चांद्री अभिनव सिंह है, मैं इलाहाबाद से हूँ. मैंने अपनी ग्रेजुएशन एट मीडिया स्टडीज से की है, यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से. मुझे फोटोग्राफी पसंद है और मैं कब फोटोग्राफी करता भी हूँ, और कभी मुझे मौका मिला तो अपनी दुकान लगा सकता.
I've done my graduation from Banasthali University. I've done bachelor's in communication design filmmaking. I have already got my 1 year working experience, and then I wanted to pursue again for my master's, so I came here. Thank you. I'm from Allahabad, Sangam Nagri, and मैंने अपनी graduation BA in media studies किया है University of Allahabad से. मैं already 3 साल जो है मीडिया में मीडिया की पढ़ाई करके आ रही हूँ. तो मैंने सब चीज़ पढ़ा है, जर्नलिज्म, एडवर्टाइजिंग, PR, फोटोग्राफी एंड ऑल. तो अब मैं यहाँ NIMC में इसलिए हूँ क्योंकि मुझे अपनी स्पेशलाइजेशन करनी है एडवर्टाइजिंग में. सो वी आई एम, थैंक यू. गुड आफ्टरनून मैम, मेरा नाम गौरव मंध्यान है, मैं इलाहाबाद से हूँ. मैंने BA मीडिया स्टडीज यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से किया है. पहले मैं क्रिकेटर बनना चाहता था, पर 8 महीने पहले मेरा एक्सीडेंट हो गया तो मेरे को डॉक्टर ने खेलने से ही मना कर दिया. मैंने UP को रिप्रेजेंट किया हुआ है, मैंने यूपी से स्टेट खेला हुआ है क्रिकेट में. तो मैंने फिर बाद में ये कोर्स इसलिए चूज किया क्योंकि मैं स्पोर्ट्स में जाना चाहता हूँ, एडिटिंग और मुझे ट्रैवलिंग थोड़ा बहुत पसंद है. तो ट्रैवल जर्नलिज्म और स्पोर्ट्स जर्नलिज्म मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है. थैंक यू. My name is Pallavi and I'm from Bihar. So I'm a BCom graduate actually. I don't know, I got some fancy number when I was in class 12th and somehow landed up in Kolkata doing BCom with one of the best colleges, I guess, Goenka. And then I had to pursue CS. जो मैं एकदम करना नहीं चाहती थी, नहीं करना चाहती थी, but pressure था, करना पड़ा. I have just finished my executive exam. I even cleared it, the second level of CS. But the finals की preparation कर रही थी एक रात को, I couldn't sleep because मेरे pressure इतना था, I couldn't sleep. मतलब I was like, मेरे से नहीं होगा यार. I remember I called up my father at 3 in the morning. I said कि पापा मेरे को mass communication करना है. तो पापा was like, क्या बोल रही है? We'll talk सुबह में, अभी phone रखो. You are like, you are going crazy. उसके बाद since then and my father we have not even spoken a word. My papa is not talking. It's my mother who is supporting me all till here. Papa is supporting financially but he is not mentally happy. Even after the admission he called me up one morning when I had to book the tickets to Delhi and he said, are you sure that you are going to pursue this? I mean, मुझे पैसों का फर्क नहीं पड़ता है पर तू पक्की पूरी तरह से श्योर है ना कि करना ही है तुझे? पापा हाँ करना है. तो मतलब फिर 2 साल बाद मेरे को आगे मत बोलना कि मेरे से नहीं हो रहा, मैं नहीं करना चाहती, ये नहीं. पर आई सेड नहीं, आई विल फॉलो माय ड्रीम्स दिस टाइम. तो हियर आई एम, लैंडेड अप हियर. माय सेल्फ पियूष सिंह, मैं घोटालों के राज्य मध्य प्रदेश से आता हूँ. आई हैव कंप्लीटेड माय ग्रेजुएशन फ्रॉम पंडित रवि शंकर शुक्ला यूनिवर्सिटी रायपुर. मैंने वहाँ पे 1 साल तक छात्र संघ अध्यक्ष के रूप में अपनी सेवाएं दी और वहाँ पे रहने के बाद मैंने ये रियलाइज किया, उस जगह पे काम करने के बाद जब एक छात्र संघ अध्यक्ष आप होते हैं तो आपको बहुत लोगों से, मंत्री, नेताओं, सबसे मिलने का मौका मिलता है. आप एक यूनिवर्सिटी को लीड करते हैं, छात्रों की समस्याओं को लेकर वहाँ तक जाते हैं जहाँ से उसका हल निकाला जा सके. वहाँ पे मैंने रियलाइज किया सिस्टम में हमारे लूप होल्स कहाँ पे हैं और किन लूप होल्स में काम किया जा सकता है ना. ओके, तो और यहाँ पे मास कॉम इसलिए और उसके बाद मास कॉम इसलिए, वो भी दिल्ली से इसलिए कि ये दिल्ली है, ये दिल्ली ने इस देश को बॉलीवुड का बादशाह शाहरुख खान दिया, इस दिल्ली ने पत्रकारिता को पत्रकारिता का ध्रुव तारा रवीश कुमार दिया. तो ये दिल्ली मुझे इतना तो दे ही सकती है कि मैं इस देश, इस समाज, अपने राज्य के आखिरी व्यक्ति की अभिव्यक्ति को इस अंधी और बहरी सरकार के सामने रख सकूं. I'm from Haldia, West Bengal. I've done my graduation from Sikkim Manipal University, Sikkim, for mass communication. I like this film because I want to explore myself and from childhood only I wanted to become a journalist. My father is a bit against of it because he says there is no career in it, so I want to prove it that there is a career in it. कैसे हो फ्रेंड्स? सबसे पहले बोलना चाहूँगा कि क्या आप आर्यभट्ट को जानते हो? रवीश कुमार को जानते हो? भगवान राम की पत्नी सीता माँ को जानती हो?
भगवान महावीर को जानते हो? भगवान बुद्ध को जानते हो? मैं उन्हीं की धरती से बिलोंग करता हूँ। मेरा नाम है सुमित, अब मैं एक बिहारी हूँ। अब बात है, मैम ने बोला कि क्या बनना चाहते हो, मीडिया में आके क्या करना चाहते हो, और इन्होंने ये भी बोला कि NIMC क्यों ज्वाइन की। मैं बता देना चाहूंगा, मैं बिहारी हूँ, इंग्लिश तो मेरी इतनी अच्छी है नहीं, लेकिन मैं जो बोलता हूँ, मैंने बचपन में अपने सर को बोला था, अपने प्रिंसिपल को बोला था स्कूल में कि सर जब मैं बोलूंगा तो यही मेरी पूंजी होगी और इसी से मैं पैसे कमाऊंगा। मैंने पढ़ाई की थी तो मेरा सपना था कि मैं एक सिंगर बनूं। आप अगले छोटे मोटे एक लाइन भी गाना गाना चाहूंगा, लेकिन पहले कुछ और बोल लूं। मीडिया में आना चाहता हूँ इसलिए कि मैंने करप्शन को देखा है बहुत जब मैं रेलवे के कोच में चलता हूँ, मैंने वहां भी करप्शन देखा है। नगर निगम में जाता हूँ, वहां भी करप्शन देखा है। SP ऑफिस में जाता हूँ, वहां भी करप्शन देखा है। अभी मैं पासपोर्ट बनाने के लिए गया था तो वहां पे मेरे से हाथ पे ऐसे करके दिखाया गया, यानी कि मतलब उनका मतलब अभी 500 रुपए दो। मैंने कहा मेरे पास तो पैसे है नहीं, फिर तो आओ 3 दिन के बाद आओ वेरिफिकेशन का। मैंने कहा 3 दिन के बाद क्यों आऊं? उन्होंने बोला कि पैसे हैं, 26,500 रुपये मेरी सैलरी है। मैंने कहा कम से कम इसकी तो इज्जत कर लो, 26,500 रुपये बड़े शान से बता रहे हो, बैठे गाँव SSP ऑफिस में बैठे हो। तो इन बुराइयों को दूर करना है मीडिया में आकर। पैसे कमाना होता तो फिर पापा जी के बिजनेस भी ज्वाइन कर लेता, अच्छा खासा फैक्ट्री है हमारा, दाल की ज्वार दाल खाते वो हम तैयार करते हैं। और तो गाने गुनगुना देना चाहूंगा दो सर, आजकल तो लोग अरिजीत सिंह को फॉलो करते हैं, कनिका कपूर हो, और लेकिन मैं थोड़ा सा 1990 में जाना चाहूंगा। 1990 में आशिकी background. I haven't done commerce or science because it's absolutely beyond me. And except for that, I did my undergraduate in sociology, and Ma'am Firas has told amazing things about you to me. So I basically wanted to do mass communication in my undergraduate as well, but my parents really forced me to get a Delhi University degree, so I went for sociology. And now in my master's, I'm planning to do mass communication because So I basically want to become a fashion journalist because that's where I want to end up. Maybe the editor at Cosmopolitan. So that's my dream. Thank you. Good morning, everyone. Present here. My name is Ms. Krishna Conwar, and I'm from Shillong. And my name is Soma Sam. I've completed my graduation from St. Anthony's College, and I'm from Commerce background. Thank you, everyone. This is UP Sharma. UP means a trick.
an idea. And idea basically mera hamesha se hi raha hai kisi bhi taraf creative field ki taraf. And my parents wanted me to become CA. But as I told, mera idea hamesha kisi bhi creative field ki taraf raha hai. So I pursued MASCOM to become an RJ. So someday you'll be listening to me on some radio station as RJU. Thank you. My name is Nazreen Yaakub. मैंने शुष्कॉजी से बैचलर्स डिग्री करी और मैं यूपी से बिलोंग करती हूँ. मेरी नानी मिशनरी थी तो मैं थोड़ा सोशल वर्क करना चाहती हूँ, उनको फॉलो करती हूँ. और मास मीडिया ऐसा फील्ड है जो मुझे पावर मिलेगा उसमें, ताकि मैं अच्छी सोशल वर्क कर सकूँ. So hello everyone, keeping it extremely short as we are running short of time. I am Rishita Chakraborty from West Bengal, Kolkata. Actually, basically I'm from Kharagpur, known for possessing the longest platform in the world and the oldest IIT. I completed my graduation from Calcutta University. Mass communication is something which is very lucrative, which has intrigued me right from the very beginning since I've completed my high secondary. And that I actually fought with my dad to come over to Delhi. And that Delhi is the capital of India, and you know, pursuing mass communication from here is something dreamlike. I love Delhi. I love NIMC. I love Alisha ma'am a lot. She's beautiful. Sorry, the reaction. I couldn't bear with that. And this communication industry is now in India, the sixth largest industry, and the growth rate of industry is really fast. So I think I have a wonderful future ahead if I pursue this course. And I'm really happy that I'm so completely satisfied with it. Okay, that's all. Thank you so much. Good afternoon, everyone. My name is Anand Srivastava. And I'm Pate Bose. I have BA in Media Studies in Allahabad University. मुझे वेब डिज़ाइनिंग और वीडियो एडिटिंग में बहुत इंटरेस्ट है, और यहाँ पर काफ़ी सारे लोग लिखने में भी इंटरेस्टेड हैं. और अगर वो लोग लिखना चाहते हैं तो मेरी एक वेबसाइट है योर टाइम्स नाम से, जो मैंने डिज़ाइन की है और एक डिज़ाइन कर भी रहा हूँ जो मेरे सीनियर सर की है, वायरल बॉम्ब्स नाम से. तो आपको अगर लिखना चाहते हैं तो आप मुझे अपना आर्टिकल भेज सकते हैं. थैंक यू. हाय, आई एम सुकन्या कनुपाद एंड आई एम आल्सो फ्रॉम खड़गपुर, that is in West Bengal, and I'm a very chilled out person. I am here just for fun and learning out things. That's all. Thank you. My name is Ushila Kashyap. Please don't mind, I might stammer a bit, nervous to talk. So I am a BCom honors graduate from DU. I belong to a Punjabi Kashmiri family basically. So I have got South India also, as my chachi is a South Indian. So I have got India, whole lot of India in my family. I have done so many things before. I did my graduation. I had done CA also. I am a dropout, as you know. I was a CA dropout. I couldn't take it anymore. You know, just studying all the time, 18 hours a day, I cannot do such words. I have to control my tongue. But yes, sitting like that, not going out, just being there, you know, pertero. There was a time I used to just 5:15 in the morning, I used to leave from my classes, coming back by 11:30, and then again doing the same schedule for the 3 years. That sucks. That actually sucks. My main thing is, you know, lifestyle journalism. I am a big fan of Ambika Anand, let me tell you. Ooh. I just hope I would be, you know, just hosting some show like her someday. Some band baja bride movement, or I'm too sexy for my shoes, some sort of a series, and I would love hope that all of you must see me like that someday. Thank you so much. Okay, so after so many fancy and extravagant introductions, I feel kind of shy to speak. So my name is Sayank. I have completed my graduation from University of Delhi. I have done a BA in political science, and of course I'm here to pursue a PG diploma, and that's it. I am looking forward to work with a great faculty, Zafar sir, Aisha ma'am, Mansi ma'am. So that's it, and as far as the skills and hobbies are concerned, you guys have much time to see for that. Thank you. My name is Hardik Lania, and I am not a fresher, I am basically a second year student. I took migration from Lucknow. I was doing my first year from Lucknow. So I took a migration in second year, a mass communication.
And as we're concerned about the journalism and mass communication, I think our society needs to evolve. It is like it needs to evolve so fast that the society has sucked a lot. They are sucking each and every person in this country. No, but what you are imagining, they are pretty sucking like that only. Yes, I'm looking forward to the college, to the crowd, and to the faculty. And thank you so very much. मैं उड़ना चाहता हूँ, दौड़ना चाहता हूँ, घूमना भी चाहता हूँ। ऋषि, My profession, I am a fashion photographer. किसी को shoot करना होगा तो बता दीजिए, कभी भी चलेगा. Thank you. All humility, let me introduce myself. I am Daniel Bhatt, all the way from Kashmir, Srinagar. I'm at Delhi Public School alumnus, and I have a deep flair for photography, and that's why I'm here doing mass communication. Thank you. मैं संजीव आर्य. मैं basically यहाँ पे सिर्फ सवाल पूछने आया. मेरे पास बहुत सारे सवाल हैं. Actually शुरू से लोगों से सवाल पूछता रहता हूँ. लोग परेशान हैं. जब यहाँ पे पापा छोड़ने आए थे ट्रेन में, उन्होंने कहा बेटा कोई कुछ भी बोले तू सबको मान के सब सही कह रहे हैं. तू किसी को पलट के कुछ बोलेगा नहीं, कोई जवाब नहीं देगा. जो कह रहे हैं सही कह रहे थे, वो किसी सवाल नहीं पूछे. ये चेहरे पे मार भी सवाल के पीछे वजह से है. यहाँ पे ईट लगी थी सवाल की वजह से. स्कूल से निकाला गया सवाल की वजह से. लास्ट में परेशान होकर एडमिट कर फाड़ दिया. मेरा इंग्लिश ऑनर्स चल रहा था सवाल की वजह से. तो मैं परेशान हो गया. लोग परेशान थे. लास्ट में लोगों ने मतलब जो साले फ्रेंड्स थे वो तो अपनी जिंदगी की ऐसी मार मत, कुछ कर मत, जा सवाल पूछ. ये तेरे सबसे बेस्ट रहेगा. इसलिए मैंने NIMC ज्वाइन किया है. मुझे सवाल पूछने हैं यार. बहुत हेलो, माय नेम इज सौरभ एंड आई एम फ्रॉम झारखंड रांची. यू नो दैट MSD माय 12 कंप्लीटेड फ्रॉम सेंट जेवियर्स हाई स्कूल रांची. एंड मास कम्युनिकेशन दैट I like fashion photography. I like meet my friend is Kunte. Yeah, and I like for the fashion photography. That's all. Thank you. I'm Shivendra Garg. I'm from Bokaro Steel City, Jharkhand. I was studying economics at the University of Calcutta, but then I realized that I want to learn by doing and not through books. So here I am trying to explore my creative side. And well, let's see what happens. So thank you. Good afternoon, man and all. I'm Pari Dosh, and yeah, you can call me Pari. That's okay. Yeah, I'm from Dehradun, and I'm 17. I'll be 18 next this September, so my birthday is on 23rd. And yeah, please load it up. I have a lot of things to say, but I won't take the time. And just to say that I want to be an anchor, obsessed with Oprah Winfrey, and of course, Alisha ma'am. Yeah, she is like, she's magical. I've been introduced myself, but I've been like, yeah, so just check it out. So yeah, I'm really looking forward to do, and I'm really thankful to NIMC and the hostel that I have these crazy friends of mine, and I'm really thankful, so thank you so much. That's how you guys are coming late every day. My name is Kumar. I belong from Bihar and a small town Chopra. So, मैं डेवलप भी नहीं हो पाया हूँ अभी तक. मैं 12th PCM से किया है फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ. मैं यहाँ तक बहुत स्ट्रगल के साथ पहुँचा हूँ. घर पे कोई तैयार नहीं था मास कॉम के लिए. इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम भी दिया है, जेई UPTech वगैरह सब कुछ दिया था, बट क्लियर नहीं हुआ. एंड लास्टली बहुत कन्विंस करने के बाद मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ. मुझे फोटोग्राफी में बहुत इंटरेस्ट है. जर्नलिस्ट में रजत शर्मा इज़ माई फेवरेट, एंड मैं चाहता हूँ कि एक दिन मैं उनके जैसा बनूँ. सो दैट्स ऑल. हाय एवरीवन, आई एम गोपाल सिंह फ्रॉम बंगाल के ऐसे जगह से हूँ जहाँ पर लोग को पता नहीं मास कॉम क्या होता है. मुझे बहुत स्ट्रगल करना पड़ा है. सब क्रिटिसाइज़ किया मुझे कि मैं अपना करियर बर्बाद करने आया हूँ.
तो 3 साल बाद मुझे उन सबको जवाब देना है। पापा ने बोला कि जा बेटा जो दिल में आए कर बट दिल से कर। आज मैं इस दुनिया का कोना कोना देखना चाहता हूँ, अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहता हूँ और देश के लिए जरूर कुछ करना चाहता हूँ। Myself, Farfa Javed. I'm from Muradabad, Uttar Pradesh, the brass city of the country. And I want to pursue mass communications just because my father, he is the owner of a newspaper. It's a bi-monthly newspaper named as Dagikon. And I want to rise up his newspaper, his dreams. And my idol is my father, my mother, and Barkha Dad, of course, the known journalist, renowned one. And thank you all. A very warm morning, because I have heard everyone had a story over here and they all inspire me a lot. I have been from a very bad background. I mean, it's been a very bad village and I have seen a lot, but I would not like to share my emotional attachment over here. I am here to follow the protocol of the city and I would love to learn from here. Everyone is very good to me and they will be, because it's all about loving myself and all of you. Thank you so much. Hi guys, I'm Austin Albert, and the reason I'm here in NIMC is because my parents gave me two options. First is study abroad, which I wanted to, and then they said, agar maine second option rakha ki agar mujhe Delhi mein padhna hai to mere parents mujhe bike dilenge. They said okay, fine. And because I didn't get one, I'm late. I'm sorry. Okay, thank you guys. Okay, so when I entered journalism, I really had no great agenda or like a blueprint. I'm sure you all must have had it. You have a blueprint or like an agenda? No? Don't tell me you're like me. Because it's been a few years when I entered it. But then I had a conviction that I wanted to tell everyday stories of everyday people. That was the agenda I had. I had no agenda for myself, as in what I wanted to do, or maybe what I will become, where I will land myself into. But I was sure about one thing, what I wanted to do, that I wanted to tell everyday stories of everyday people. And I wanted to change the world through telling stories, through making people aware of what they are, how they are, and connecting people through those stories. So one thing which I had for the world that I wanted to change it 16 years ago when I entered it, and I'm still working on it. It's been 16 years and I'm still working on it to change the world. Hello, as you can see, we are standing in the auditorium of Indian Islamic Cultural Center, and now we'll share some experience of the students of the new batch from NIMC. Hello, what's your name? Sushmita Datta. Share some views and some experience. That how was your journey till coming NIMC? हाँ, जैसे कि मैं बता चुकी हूँ पहले, मैं नॉर्थ ईस्ट से हूँ, असम. जैसे मेरे पेरेंट्स तो पहले बहुत डरे हुए थे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट दिल्ली और नॉर्थ ईस्ट का बहुत सारा वो होता है इश्यूज़ वगैरह. तो पेरेंट्स तो बहुत टेंस थे, बोल रहे थे कि कोलकाता कर लो, क्यों दिल्ली क्यों. तो पहला चीज़ मेरे दिमाग में आया कि करना है तो दिल्ली से ही करना है, नहीं तो उसका कुछ वैल्यू नहीं है. अगर तुम्हें कुछ बनना है तो दिस इज़ द हब, इसमें करो, या कि ऐसा लगे कि तुम्हारा डिग्री भी मतलब वर्थ इट. वॉज चूजिंग मास कम्युनिकेशन एज अ फील्ड, एज अ करियर, वॉज इजी फॉर यू, मतलब फैमिली को कन्विंस करना मास कम्युनिकेशन जैसे फील्ड के लिए? ना, वैसे मेरी फैमिली उतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, और मैं बड़ी लड़की हूँ, अपने घर की एक ही लड़की हूँ, तो पेरेंट्स को कन्विंस करना ईजी था मेरे लिए. लेकिन अब जैसे फंड्स की प्रॉब्लम थी बहुत, जैसे मेरे पापा मतलब प्राइवेट फार्म में करते हैं नौकरी, तो मेरे को फंड्स के लिए बहुत मारामारी करनी पड़ी बैंक से वगैरह वगैरह कुछ. ओके, एज यू हैव हर्ड दिस गर्ल, शी हैज शेयर्ड हर एक्सपीरियंस कमिंग फ्रॉम NIMC. देर आर मेनी स्टूडेंट्स हु हैज होप फ्रॉम NIMC एंड आई होप दे विल कम विद फ्लाइंग कलर्स. नाउ वील टेक द बाइट्स फ्रॉम अनदर स्टूडेंट. हेलो, व्हाट्स योर नेम? मेरा नाम कृति शर्मा है. शेयर समथिंग अबाउट योर एक्सपीरियंस, लाइक NIMC में आने तक का आपका वक्त कैसा रहा? NIMC में आना ईजी था कि नहीं? NIMC में आना ईजी, इट वॉज क्वाइट ईजी, क्योंकि मम्मी पापा को कन्विंस करना बहुत मुश्किल था.
क्योंकि बाहर जाने के लिए उनको बहुत वो है ना कि हमारा बच्चा बाहर कैसे जाएगा. केवल बाहर जाने के लिए या इस करियर ओरिएंटेड इंजीनियरिंग और मेडिसिन डोमिनेटिंग करियर की आउटलाइन में मास कम्युनिकेशन जैसी फील्ड के लिए भी कन्विंस करना टफ था? ये एक्चुअली ये अभी टफ नहीं था, ये कुछ साल पहले टफ था जब व्हेन आई वाज इन नाइन्थ स्टैंडर्ड आई वाज इन आईसीएसई बोर्ड और मेरे पास साइंस मैथ्स थी तो मैं फेल हो गई, मैं टेंथ में फेल हो गई बोर्ड्स में. तो मम्मी पापा को पता चल गया कि ये झेल नहीं पाएगी ना, और कॉमर्स में कुछ चाहिए नहीं थी, साफ साफ मना कर दिया था. मैंने आर्ट्स ले ली, आर्ट्स में मेरे को थिएटर मिल गया, थिएटर मिल गया, ज़िंदगी मिल गई. फिर उसके बाद से थोड़ा समझदारी आ गई तो मम्मी पापा को भी लगा कि जो कर रही है वो ठीक है, तो अब इसको रोकना खराब. बेसिकली व्हाट आर योर होप्स फ्रॉम एनआईएमसी, लाइक ओनली फॉर थिएटर और फॉर अदर फील्ड्स आल्सो, यू वांट टू एक्सप्लोर और यू वांट टू गो इनटू थिएटर एज ओनली? नहीं, मैं एनआईएमसी से सिर्फ थिएटर एक्सपेक्ट नहीं कर रही, मैं सब कुछ एक्सपेक्ट कर रही हूँ. मैं सब सीखना चाहती हूँ, जो मुझे नहीं आता या फिर जो मुझे आता है मैं उसको दोबारा सीखूंगी, जो मुझे नहीं आता है मैं उसे शुरुआत से सीखूंगी. सब कुछ, फोटोग्राफी, एडिटिंग, एडवर्टाइजमेंट, पीआर, एवरीथिंग आई वांट टू लर्न, एंड देन मैं डिसाइड करूंगी इंफॉर्मेशन लेने के बाद, गेट करने के बाद, कि मुझे एक्चुअली क्या करना है. As you have heard this girl, she has a very high hopes from NIMC, not only in theatre but in other fields as well. And now we'll take a bite from another student as well. Hello, what's your name? My name is Swarna. Your name and very pretty name. And what does that mean? Swarna means full of gold. Full of gold. So tell us something about your experience. Like NIMC mein aane tak ka aapka safar kaisa raha? NIMC mein aana easy raha hoga, lekin aane tak ke beech ka safar, convince karna, mass communication lena, everything. मैंने तो वैसे अपना इंजीनियरिंग ड्रॉप किया है, फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग करके फिर यहाँ आई हूँ मैं. बिकॉज मेरे पेरेंट्स को बिल्कुल वो कॉन्फिडेंस नहीं था कि ये हमारे से अलग रह सकती है क्या. अगर मैं उन्हें इंजीनियरिंग के लिए दिल्ली आने बोलती तो मुझे बिल्कुल भेज देते, बट फॉर मास कम्युनिकेशन दे नेवर डिड. इवन इसके पहले मैंने रेडियो जॉकिंग का कोर्स कर चुकी हूँ, आई एम अ फ्रीलांस एंकर, तो उसके लिए भी मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ी घर पर टू सपोर्ट, कि मुझे सपोर्ट करो. When I started earning in anchoring, then they believed on me, चलो ठीक है, कुछ कर सकती है, कुछ कर सकती है. देन मैं पैशन उनको जो हमारा मेरा पैशन था मास कॉम को लेके, कि नहीं मुझे रेडियो जॉक करना है. एंड स्पेशली NIMC, इसलिए रेडियो जॉकिंग तो मैं नागपुर में भी कर सकती थी, मुझे ऑफर्स भी थे, बट NIMC में इसलिए आई हूँ बिकॉज मुझे एक्सप्लोर करना है नॉट ओनली रेडियो पार्ट, टू टेलीविजन पार्ट, टू PR, टू एडवर्टाइजमेंट, हर चीज़ एक्सप्लोर करना है. और उसके बाद मुझे फिर डिसाइड करना है कि अच्छा ठीक है, PR भी अच्छा है. मुझे यहाँ आके पता चला अच्छा PR भी कुछ होता है, तब तक मुझे पता नहीं था. तो ये सब चीज़ें जब मुझे यहाँ पता चली तो उसके बाद मैं अभी चाहूँगी कि ओके बाद में. एंड हाउ वाज़ द सेशन ऑफ दिस गेस्ट फैकल्टी, दिस जर्नलिस्ट, व्हाट आर योर, डज योर व्यूज चेंज आफ्टर दैट? Yeah, it does a lot, but for journalism, it's still the same. I don't like journalism. I don't know why, but I hope कि NIMC मुझे आगे वो जो मेरा view है about journalism वो change करे. I don't know why मुझे journalism नहीं पसंद, news reporting मुझे नहीं पसंद, मुझे radio पसंद है, मुझे creative side थोड़ा ज़्यादा पसंद है. मुझे ऐसा लगता है कि journalism में थोड़ा तुम limited हो जाते हो for creativity. That's what I think. Hello, what's your name? Myself Rahul, Rahul Sen. And where are you from? I'm basically from Rajasthan, but I'm in Delhi from last 3 years. So basically you are not localite only. So share some views about your journey to for mass communication. Like before getting into mass communication, I was a student of BCom. Like I have done my BCom, I just passed out BCom. The result hasn't declared yet, but I believe that I will pass out. And like, you know, like it was, I mean I don't want to say it was very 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 hard to convince my parents and all, but it was a bit hard for me because actually my dad wants me to be a businessman or a CA, because actually I'm CA dropout as well. I have done CPT and I get -2 marks in maths, and it's was really really hell bad. So after that, you know, like I just took 3 years to actually know that I'm not for CA, or you know, like who's going to study for 16 hours a day or 18 hours a day, and after that you'll be sitting on a chair and, you know, like auditing all those accounts. Or my father wants to go to abroad for, I mean, Europe for business. But you can do two things. Actually, I don't want to do all these things, but actually I want to just, you know, explore the world. I want to see each and every perspectives of each and everything, and I want to see each and every corner, even if it's a globe or something. And you're definitely at the right place. Now we'll take some views from our faculty member as well. Hello, ma'am.
Hello, Vishal. How are you? Ma'am, I would like to ask about this mass, as you are serving for mass communication lab from past four years, I would like to ask that taking this mass communication thing as an advantage, like for granted, like taking it as a backup, what's your stand over that? Like students taking it from, ki kuch nahi hua to mass communication kar lenge, kuch nahi hua, like what you want to tell students about this? Ki mass communication itna easy hai, ya fir keval isme ghusna easy aur aage ki journey tough? See, the thing is that it's very good to see that now more people are opting for mass communication. So yes, people might think that, you know, this is more easy. People might have this perspective that they don't have to study more in mass communication. And like we heard today from many students, they said that, you know, instead of studying so heavy books about sine theta and cos theta and physics and all of that, probably I would want to go for mass communication. So yes, with all due respect to other courses, mass communication, I think, is a very technical course in itself, because, you know, you are studying mass communication for past 1 year now. People are doing mass communication, I mean, they're practicing media. So because it involves a lot of media tools like photography, video, camera, video editing, graphics today, new media, social media operations, journalism, writing, everything is not that simple. So yes, from outside, the grass is always greener on the other side, right? So from outside, it might look a little simple, but once you explore, and only it has a very simple funda. It has the funda of survival of the fittest. So you need to do a lot of hard work in this field, like in all the fields probably. But one thing that is common for all upcoming and probably potential media professionals, that is passion. Passion guides all. If you're passionate about things, you will achieve your dream. You'll be teaching PR, public relations. So what are your views for on students? Like, PR is not that known. So what do you want to tell students about the PR? Like what they should be prepared for? See, Vishal, I have been working in PR industry for many years now. And what I have learned, what I have seen, that PR is not familiar. People are not familiar with the term PR. So basically, I am into teaching. I will be teaching you PR. So basically, my motive is to educate to make you familiar with the PR industry. What is PR? Basically, my teaching will be more practical oriented, so that you are able to know how journalists work or how PR executives work in PR industry. So that is why I want to make you learn about PR. As you have heard, our new faculty member this year is going to be more exciting and more special for the students and for the faculty members. And now I'm signing off from IICC, and we'll be back with the third day of orientation. Thank you.